सेंटर पैनल को लगाने के लिए इस तरह के 4 पेच दिए गए हैं आपको, आप देख सकते हैं। इनको आपने इन 3 होल दिए गए हैं इधर, इस पे आप इस प्रकार से फिक्स कर सकते हैं। किसी भी छेद में आप डाल दो उसमें, और उसी तरह जैसे अगर सेंटर वाले होल में आपने फिक्स किया पेज को सारे सेंटर में, तो सबकी सारे चारों के चारों सेंटर में लगा के ऊपर भी लगा के कर दो। एक गिर गया। रोशनी तो है ये जो सेंटर पैनल है इसको उस पर्टिकुलर 4 पेज जो आपने लगाया उसके ऊपर रख देंगे। दैट्स इट, दिस इज हाउ दिस टेबल विल बी मेक आउट। और नीचे जो छिद्र दिए गए हैं 2, उसमें आपने लॉक लगाना है। अब लॉक लगाने की प्रक्रिया आप देख सकते हैं। चुम्बक ऐसे एक ही कस दो, बाकी कसते हैं। दरवाजे में जो होल दिया गया उसमें लॉक आप फिक्स कर देंगे। और आगे से इसका कैप लगा देंगे ताकि उसको होल्ड कर सके वो। उसको पूरा पीछे की तरफ दबाएंगे, दरवाजे को बिल्कुल फिक्स कर देंगे आप।